કરતા માટે આવેલી માર્ગદર્શિકા મુજબ કામ ચલાવ રીતે આણંદ તાલુકાના તમામ મેડિકલ સ્ક્રીનિંગ અને ફિટનેસ સર્ટિફિકેટ તારીખ ચોથી ફેબ્રુઆરી બે હાજર ચોવીસ રવિવારે સવારે નવ વાગ્યા થી એક વાગ્યા દરમિયાન બપોરના રવિવાર આણંદ સિવિલ હોસ્પિટલ ખાતે ફરજિયાત પણ મેળવવાનું રહેશે જે અંગેની વિસ્તૃત માહિતી માટેની ફિલ્ડ હજ ટ્રેનર સૈયદ બ્રાર બાપુ ફિલ્ડ હજ ટ્રેનર સૈયદ ફિલ્ડ હજ ટ્રેનર મલિક આણંદ જિલ્લા ભાજપ લઘુમતી મોરચા મંત્રી ફિરોઝ મોકરિયા કાર્યાલય મંત્રી ફારૂક ખેડાવાલા હાજર રહ્યા હતા અને બહુ સંખ્યામાં નવો દીધ હાજીઓ આ કેમ્પ લાભ લે તેવી અપીલ કરી હતી રિપોર્ટર ફરહેન બહાદુરપુર વાલા પાઠવી ગુજરાતી ન્યૂઝ આણંદ बसमिल वरम तबरकू मैं आणन्द जिला हज फील्ड ट्रेनर सैयद अबरार हुसैन बापू मेरे साथ आसटेंट फील्ड ट्रेनर जनाब मोहम्मद शुयब मलिक और असिस्टेंट फील्ड ट्रेनर जनाब सैयद रिजवान अली साहब और फिरोज भाई मुग़लिया को हम देख सकते हैं ये ऐलान इस साल जो हाजियों का सिलेक्शन रो में हुआ है उन तमाम हाजियों के लिए है कि उनके फिटनेस सर्टी को हासिल करने के लिए और मेडिकल स्क्रीनिंग और फिटनेस सर्टी को हासिल करने के लिए आणन तालुके के तमाम हाजियों के लिए आणंद की सिविल हॉस्पिटल में इतवार को यानी रविवार को सुबह नौ बजे से एक बजे तक का इंतज़ाम किया गया है उसमें आणंद तालुका के जितने भी हाजी हैं वो यहाँ टाइम की पाबंदी के साथ पहुँचें और अपना फिटनेस सर्टी हासिल करें जो हाजी फिटनेस सर्टी हासिल नहीं करेगा उसका में जाना मुमकिन नहीं होगा लिहाजा इसको ध्यान में रखें और वक्त की पाबंदी के साथ आणंद शहर की सिविल हॉस्पिटल में आकर अपना फ़िटनेस सर्टी और आ, मेडिकल स्क्रीनिंग टेस्ट करा लें और सर्टी हासिल कर लें ये जो फिटनेस सर्टी है और आ, मेडिकल स्क्रीनिंग है उसका मतलब कि मुख्तसर सा दाम होगा गुजराती में जिसको कहते हैं नजीवा दरे ये आपको सेवा दी जा रही है लिहाजा आप दूसरे हाजियों तक भी इस इस वीडियो को पहुंचाएं ताकि हाजी लोग ज्यादा से ज्यादा इसका फ़ायदा उठा सकें और फिटनेस सर्टी हासिल करें एक बार मैं फिर कहूँगा कि फिटनेस सर्टी के बगैर कोई भी हाजी हज को नहीं जा सकेगा लिहाजा इसको ध्यान में रखें और हाजियों तक पहुँचाने की कोशिश करें असल